मेरा नाम दीपक सिंह है और ये मेरे डैड है अजय सिंह, आदरस है। मेरा हड्डी जो है टूट गया था। अच्छा। ये बाइक हमको धक्का मार दिया। अच्छा, एक्सीडेंट हुआ? हाँ, हम जा रहे थे झरिया, उसी समय में धक्का मार दिया था। तो हमने रांची भी गया था इसके लिए, लेकिन हमको कोई खबर दिया इस हॉस्पिटल का नाम बोल के, विवेकानंद। लेकिन यहाँ आने के बाद हमने देखा कि इससे बेस्ट और कहीं ट्रीटमेंट और बाकी बिहेवियर स्टाफ से लेके नर्स से लेके एवरीथिंग बहुत ही बढ़िया, सब अच्छा है। खाना वगैरह सब एक भी एकदम टाइम, खाना बहुत टाइम लिया। साफ सफाई में भी बहुत अवेलेबल है, बहुत ही अच्छा। 2 दिन में इतना क्योर कर हो गया, मतलब समझ गया एकदम। कोई प्रॉब्लम नहीं ना, टोटल कोई स्टाफ के लिए मेरा कोई प्रॉब्लम नहीं। विवेकानंद हॉस्पिटल के बारे में अपना तरीका से ही बोलेंगे बेस्ट है। अगर इन फ्यूचर हमारे कोई रिलेटिव्स फ्रेंड्स को हेल्प या कोई आइडिया ना हो तो हमारा पहला सजेशन यही विवेकानंद ही रहेगा। बिकॉज हम लोग जितने भी दिन हो, 3 दिन 4 दिन रहे हैं, हम लोग को जितना कंफर्टेबली लगा, मतलब ऐसा फील नहीं हुआ कि हम लोग को कहीं ज़्यादा भागा दौड़ी या हैरेसमेंट या बोलते हैं ना जो, वो सब उतना फेस करना नहीं पड़ा। हर चीज़ ऑन टॉप और टाइम पे हो।